ए महबूब सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। कहीं फरमाया इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ। तो मुख्तलिफ़ अंदाज़ में मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अल्लाह ताला ने सब्र का तज़किरा फ़रमाया। सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर और मुसलमानों के अखलाक़ी रवैयों के अंदर अगर सब्र को दाखिल कर लिया जाए तो हम महसूस करेंगे कि हमारी ज़िंदगी ना सिर्फ़ ये कि आसान हो गई है बल्कि मोहब्बतों